हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो बहुत दिन के बाद फिर से ब्लॉग बना रहे हैं। अभी शाम का समय है, वॉक करने आए, बारिश का मौसम भी है। तो ये रिवर साइड में, रिवर बैंक का साइड में हम वॉक करते हैं। और उधर रोड साइड में बहुत गाड़ी होते हैं, डिस्टर्ब लगता है। अभी अभी साइड पे देखते रहना पड़ता है, इसलिए हम रोड साइड का आता है। और यहाँ बहुत शांति भी है और हवा भी फ्रेश है, साथ में इतना अच्छा व्यू देखने मिलते हैं। इसलिए साइड में वॉक करने के लिए आते हैं। उस दिन से आ रहा था तो मेरा बैक पेन, वहाँ से जर्नी के बाद मेरा बैक पेन तो थोड़ा ज़्यादा हो रहा था। इसके कारण हमको ब्लॉग बनाने का मन नहीं कर रहा था। लेकिन हम कुछ क्लिप रिकॉर्ड करके रखा है, वो लोग को हम दिखा देगा कि आने के बाद हम क्या क्या रिकॉर्ड किया था, वो सबको हम दिखा देगा। तो अभी तो वो थोड़ा पीछे तक गया था वॉक करने, अभी घर का तरफ में वापस जा रहा है। बहुत अच्छा से, मौसम भी अच्छा है। अभी समर सीजन है ना, तो ये जो धूप होने से बहुत गर्म होता है, यही ठीक है मेरे लिए तो। लेकिन बस वही फ्लड ये सब नहीं आ जाना है। देखो व्यू दिखा देगा, जो हम लोग का पक्के रिवर है वो भी बहुत बढ़ गया। जो हम लोग का पक्के रिवर है वो भी बहुत बढ़ गया, व्यू दिखा देगा। देखो ये नदी जो भी बहुत बढ़ गया, तो सामने से दिखाएगा। अभी ऐसा कुछ है नज़ारा, पानी देखो कितना बढ़ गया। वो ऊपर में हम लोग जो नहाता था, देखो अभी कितना बड़ा हो गया जगह। जो भी उधर में है, इधर से देखो इतना बड़ा हो गया नदी। वो देखो मौसम, तो ऐसा है अभी का मौसम सेजूसा का। छाता भी खराब है, फिर भी लेके आ गया, हो जाएगा। अभी घर का तरफ जाएगा, फिर से वॉक करते करते। देखो कितना सुंदर है। अभी पानी, ये अभी तो मई का 31 में है आज, ये सितंबर तक बढ़ेगा पानी, फिर अक्टूबर से कम होना शुरू हो जाएगा। और अभी मछली मारने का सीजन है, अभी जाल से मछली मारने से बहुत मिलेगा। उस दिन से भाई लोग मार रहा था, भाई लोग बहुत मछली पकड़ा है। मेरा तो बैक पेन हो रहा है, इसलिए अभी हम कुछ भी नहीं करके बैठा है। बाद में फिर ठीक हो जाने से शुरू कर देगा। वहाँ में देखो आदमी लोग मछली मारने गए हैं।
कुंवर भी मिला है? हाँ? मिला है? 3-4 ठो। नदी में थोड़ा मिला, यहाँ थोड़ा मिला। चला गया हमको तो दीदी हुआ देखने का जरा से गिला नानी पटेल ने मेरे क्या मच्छी मिल रहा है? हाँ? पगला बना देते